हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो काफ़ी दिन मतलब बहुत दिन हो गया है मैंने वीडियो ही अपलोड नहीं किया क्योंकि मेरे को टाइम ही नहीं था। तो सोचा कि चलो आज फिर से आप लोगों के लिए अच्छा न्यू वीडियो मैं बनाती हूँ। तो सोचा कि आप लोगों के लिए फिर से वीडियो बनाते हैं क्योंकि आप लोगों ने बहुत सारा कमेंट किया है मेरे को वीडियो बनाने के लिए। तो थंबनेल और टाइटल देख के तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना मतलब बनाने जा रही हूँ मैं। जी हाँ, आज स्टार्टिंग करते हैं कॉफिंग चैलेंज से। उसके बाद ये लेकर के आई आई रोलिंग मतलब जो सारा भी है ओपन माउथ चैलेंज वगैरह वगैरह सब कुछ करेंगे, ठीक है। तो पहले स्टार्ट करते हैं, कितना खांसी आता है मेरे को देखते हैं। अब से वीडियो मेरा लॉन्ग आएगा, बट आज स्टार्ट कर रहे हैं तो इसलिए छोटा सा वीडियो आज डाला है। नेक्स्ट जो भी वीडियो आएगा मेरा 3 मिनट 4 मिनट 5 मिनट का वीडियो आएगा, ठीक है। तो गाइज़ आज का वीडियो लॉन्ग नहीं करेंगे क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था, फिर भी मैंने एक छोटा सा बना लिया ताकि आप लोगों ने जितना सारा कमेंट किया है उसका रिप्लाई के लिए। तो मैं एक्टिव हूँ और फिर से एक्टिव रहूँगी, फिर से वीडियो बनाऊँगी। तो चलिए गाइज़ आज के लिए छोटा सा वीडियो है, कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।